आपकी जो नस है वो पूरी दब चुकी है। तो मैंने बोला सर कैसे ट्रीटमेंट होगा? उन्होंने मुझे एकदम से बोला कि अरे कोई बात नहीं, मैं आपको ऑपरेशन से ठीक कर दूँगा। तो सर ने मुझे ऐसा डर लग गया था कि 5 10 point left side. जो आपका दर्द रहता है लेफ्ट साइड रहता है ना, इस साइड का। हाँ हाँ, और यहाँ खिंचाव होता है, यहाँ ऐसे ही सारा खिंचाव होता है। नीचे वाला पैर सीधा सीधा कीजिए, ऊपर को देखिएगा, नीचे को देखिए। ब्रीथ इन, छोड़िए सांस, ब्रीथ इन एंड आउट। ठीक है, दूसरी साइड कर लो। Breathe in and out. Breathe out. Enjoy. Breathe in, pause. इसको उठाइए। Breathe in, pause. फिर मैंने एक्सरसाइज जिस तरह से आपने बताया था फॉलो किया उसको 2 टाइम 3 टाइम, और उसके बाद से जो सुधार मैं देख रहा हूँ उससे मुझे लग रहा है कि जल्दी से ठीक हो जाएगा। और जो नस में मेरा पेन था, झुकने में जो पेन था वो काफ़ी हद तक कम हुआ है। और जो मेरी बॉडी एक साइड को पूरी झुक गई थी उसमें भी बहुत सारा मैं सुधार देख रहा हूँ, क्योंकि मैं जब अपने को देखता हूँ शीशे में तो उसमें थोड़ा सीधापन सा मुझे लगता है। टेढ़ापन था ना सर बहुत झुका हुआ सर, बहुत ज़्यादा। तो लगता है कि शायद